अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखें ये CD70 का क्लच बैरंग टूटा हुआ है, बिल्कुल ब्रोकन है। अगर क्लच आप प्रेस करें तो एक अजीब सी आवाज़ आती है, तो वो आवाज़ इसी बैरंग की होती है। 6000 नंबर का ये बैरंग होता है। आपने सिर्फ ये देखें इसमें कितनी प्ले, इतनी प्ले नहीं होनी चाहिए। आपने सिर्फ ये बैरंग तब्दील करना है तो आपका क्लच का जो अजीब सी आवाज़ आती है क्लच प्रेस करने पे, तो वो मसला आपका हल हो जाएगा। इसकी लगा के ये सील उतार दें। बैरंग नया लगा लिया ना, सील इसलिए उतारी है कि यहाँ से लुब्रिकेशन हो सके। वीडियो पसंद आए तो आपने लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफ़िज़।